हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापासी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों, आज आपके लिए Redmi 13 5G फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए। तो सिंपली दोस्तों आज के टॉपिक में बात करेंगे हम अपने फ़ोन में रिंगटोन कैसे सेटअप कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों वीडियो पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो सेटिंग ओपन करेंगे, देन दोस्तों यहाँ पे जाएंगे हम साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद हमें यहाँ रिंगटोन सेटअप करना है, तो देन हमें पहला ऑप्शन होगा रिंगटोन वाला, इसे टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बताना चाहेंगे आप अपने फ़ोन की रिंगटोन सेटअप करना चाहते हैं या फिर आप अपने फाइल की करना है, तो यहाँ से टैप कर सकते हैं। देन इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन सेटअप कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।